अक्सर लोग मानते हैं कि मंदिर की घंटी भगवान को जगाने के लिए बजाई जाती है, लेकिन क्या सच में ऐसा है? आइए जानते हैं। सच यह है कि घंटी की ध्वनि भगवान को नहीं बल्कि हमारे भीतर की चेतना को जगाती है। आइए जानते हैं मंदिर की घंटी का विज्ञान क्या है। घंटी बजाने पर उत्पन्न होने वाली ध्वनि तरंगें हमारे दिमाग को अलर्ट स्टेट में डालती है। इससे एकाग्रता बढ़ती है और मानसिक तनाव कम होने लगता है। इन ध्वनि तरंगों का कंपन हमारे नर्वस सिस्टम पर असर डालता है, जिससे हमारा शरीर पूजन के लिए तैयार होता है। इसलिए घंटी सिर्फ आस्था नहीं, विज्ञान भी है। हर हर महादेव।